नमस्कार, चलते चलते चैनल में आपका स्वागत है। सर्दियों का मौसम है। छोटे बच्चों को, बड़े बूढ़ों को, युवाओं को सर्दी लगने का मौसम में शिकायत रहती है। कभी कभी सर्दी लग जाती है, जुखाम हो जाता है। तो एक छोटा सा घरेलू नुस्खा हम आपको आज बताएंगे, जिसको अपनाकर आप सर्दी खांसी से हमेशा हमेशा के लिए बचे रहेंगे। मैं आपको बताऊंगा अभी ये जो छोटा सा फार्मूला आपने क्या इस्तेमाल करना है। इसके लिए आपको ये जो नीचे आप देख रहे हैं, शहद, दालचीनी और गुनगुना पानी, इनका आपने सेवन करना है। आधा सा चम्मच, ये छोटा चम्मच भी आधी, और इतना बस, छोटा चम्मच भी आधा, ये आपने दालचीनी लेना है। और 1 चम्मच आपने छोटा चम्मच शहद का। इन दोनों को आपने मिलाकर, युवा के लिए इतना काफ़ी है। अगर छोटा बच्चा है तो इसमें से भी आप जो है 1/4 भाग उसको चटा दें, इतना। और गुनगुना पानी ऊपर से उसको पीने के लिए दें। ये प्रयोग आपने दिन में 3 बार करना है, सुबह, दोपहर और रात्रि में। सर्दी खांसी जुखाम से आप हमेशा हमेशा के लिए बचे रहेंगे। ये छोटा सा फार्मूला इतना गुणकारी है। जिन भाइयों को कफ जम गया है फेफड़ों में, वो भी, छाती में कफ जम गया है सर्दी की वजह से, वो भी बाहर निकल आएगा और आपके अंदर ऊर्जा का संचार होगा। सर्दी से लड़ने की क्षमता आपके अंदर पैदा होगी। तो ये छोटा सा सर्दी से बचने का घरेलू नुस्खा हमने आपको बताया। आप भी अपने मित्रों को बताएं, इसको शेयर करें और इसी तरह के और छोटे छोटे घरेलू नुस्खों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।